इतना महंगा नेक बैंड खरीदे और कहीं अटक के टूट जाए इस तरीके की हालत, तो किस तरीके से ठीक किया जा सकता है। तो पहले इसके अंदर रबड़ अटक जाती है तो उसे थोड़ा सा हीट, एल्युमिनियम का है तो, नहीं तो प्लास्टिक का है, थोड़ा सा नरम करके इस तरीके से निकाल सकते हैं। फिर इसे ठीक करने के लिए सब कुछ वायर वायर चेक करी और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने उसे गार्ड बांध दिए। पहले इसमें मतलब ये फेविक्विक से चिपके हुए थे बहुत टाइटली, हमने गार्ड बांध के सोल्डरिंग की। फिर हमने स्पीकर दोबारा से ऐड किया, लेकिन मल्टीमीटर से एक बार वायर चेक कर ली थी, प्रॉपर ठीक थी, बस वायर बीच में से पॉइंट के साइड से टूटी हुई थी। फिर स्पीकर में साउंड फर्स्ट क्लास वर्क कर रहा था। फिर हमने कहा ये तो बिल्कुल सही हो गया। फिर हमने इसे जैसे ही खोला था वैसे ही इसे दोबारा से कवर करा, क्योंकि इंजीनियरिंग प्रजाति पाई इसलिए जाती है दोबारा से ठीक करने के लिए, नई ना खरीदने के लिए। तो फाइनली हमें मालूम चला हम तो इंजीनियर ही हैं। तो यहाँ पे हमने उसे दोबारा से पैक करा ठीक करके, और यहाँ पे इस तरीके से इसे शोल्डरिंग करके और कंप्लीट करके पैक करके फिर हमने इस तरीके से फाइनल लुक दिया और अच्छा वर्क कर रहा था। धन्यवाद।